कभी भी आप गाड़ी में खूब आवाज़ करे, सनसनाती है अपनी पल्सर। ये होता है इसका बैलेंसर। ये बैलेंसर ख़राब था इसका, अपन ने देख सकते हैं बैलेंसर कट चुका है। क्या है गाइस, ये जो गेयर है ये गेयर भी ख़राब था। हमने ये गेयर भी देख सकते हैं आप, इस तरीके का पूरा कट चुका था। तो मैंने फिर ये दूसरा गेयर लेके आया और मैंने बैलेंसर गेयर ये वाला लगा चुका हूँ। और इसमें आपकी जो आवाज़ आती है एक्स्ट्रा पल्सर 150 UZ4 में, अब ये आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। इस तरीके से आप अपनी समस्याएं सही कर सकते हैं सही मिस्त्री के पास ले जाके। ठीक है, जय हिंद।